कोई भी टू व्हीलर अच्छा या बुरा नहीं होता, उसका परफॉर्मेंस डिपेंड करता है कि आप उसके अंदर कौन-सा इंजन ऑयल डाल रहे हैं। मैं यूज़ करता हूँ हमेशा मोटूल का इंजन ऑयल, इससे परफॉर्मेंस बहुत एनहांस हो जाती है मेरी स्कूटी की। ये डालने के बाद ही आपको साफ डिफरेंस पता चल जाएगा। जो भी थोड़ी बहुत वाइब्रेशन होती है आपके इंजन में, वो सब गायब हो जाती है। इससे माइलेज भी बढ़ जाती है और राइड जो होती है बिल्कुल स्मूथ हो जाती है। मेरी टीवीएस जुपिटर लाल परी चल चुकी थी 2500 किलोमीटर। अब था इसमें इंजन ऑयल चेंज कराने का टाइम। हमेशा की तरह मैं मोटूल इंजन ऑयल ही प्रेफ़र करता हूँ। मैं इसको ऑनलाइन ऑर्डर करता हूँ, अगले दिन ये मेरे घर पे आ जाता है। फिर किसी भी लोकल मैकेनिक से डलवा लेता हूँ और अपनी राइड एन्जॉय करता हूँ।